बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आप सब दोस्तों ने ऊपर थंबनेल में भी देख लिया होगा कि लव बर्ड की एकदम से कीमतें बढ़ना शुरू हो गई हैं। तो आज की वीडियो में आप सब दोस्तों को बताऊंगा कि ये कैसे हुआ है, एकदम से लव बर्ड की कीमतें बढ़ना क्यों शुरू हुई है और किन इलाकों में बढ़ गई है और किन इलाकों में वही चल रही है। तो इसी टॉपिक को लेकर चलेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ कमेंट में ये बता दें आप किस इलाके से हमारी वीडियो देख रहे हैं। तो इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं और आप बात कर लेते हैं कि लव बर्ड की कीमतें क्यों बढ़ना शुरू हुई है। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि नवा महीना सितंबर का महीना शुरू है और आगे ब्रीडिंग सीजन भी शुरू हो जाना है और काफ़ी ज़्यादा दोस्त नए पैरेट लेकर आते हैं जब ब्रीडिंग सीजन आता है, ताकि उनसे बच्चे निकलवाए जाए और उनको सेल करके अपना प्रॉफिट निकाला जाए, यानी कि उनसे बिजनेस शुरू किया जाए। तो इसी वजह से दुकानदारों के पास पैरेट सेल होना शुरू हो गए हैं और उन्होंने पैरेट का रेट ज़्यादा कर दिया ताकि हमें ज़्यादा मुनाफा हो। और आप सब दोस्त सोच रहे होंगे कि हमारे इलाके में तो वही प्राइस चल रही है, हमारे इलाके में ज़्यादा नहीं हुई। तो कुछ इलाकों में प्राइस ज़्यादा हो चुकी है और कुछ इलाकों में वही प्राइस चल रही है। तो आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है कि आपके इलाके में प्राइस बढ़ी है या वही प्राइस अभी दुकानदार उसी प्राइस पर पैरेट सेल कर रहे हैं। तो ये आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है। और इसके साथ मैं आप सब दोस्तों को ये भी बता दूं कि जिन दोस्तों के इलाके में ये प्राइस नहीं बढ़ी उन दोस्तों के भी इलाके में प्राइस बढ़ जाएगी, क्योंकि आगे पैरेट सेल होने हैं दुकानदारों के पास। उस वक्त इनके पास पैरेट कम हो जाएंगे, फिर ये उनकी प्राइस ज़्यादा कर देंगे ताकि हमारे पैरेट सेल भी हों और हमें मुनाफा भी ज़्यादा आए। इसी वजह से वो पैरेट की प्राइस ज़्यादा कर देते हैं ताकि हमें प्रॉफिट ज़्यादा आ सके। और आप सब दोस्तों के एक मिसाल के तौर पर फिशर लव बर्ड की प्राइस के बारे में बता देता हूँ, जो कि पहले चल रही थी 3000 का एक पेयर चल रहा था, अब वही पेयर 4000 तक पहुँच गया है। और उम्मीद यही है कि पैरेट की प्राइस और ज़्यादा होगी, क्योंकि इस साल काफ़ी ज़्यादा पैरेट सेल हो रहे हैं और दुकानदारों के पास पैरेट जब कम हो जाएंगे तो उनकी प्राइस ज़्यादा कर देंगे। तो मैंने आप सब दोस्तों को ये बात क्लियर कर दिया कि लव बर्ड की एकदम से प्राइस क्यों बढ़ी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो की समझ आ चुकी होगी। ये वीडियो उन दोस्तों के लिए तो अच्छी साबित होगी जिन जो कि पैरेट का कारोबार शुरू कर रहे हैं, और उनके लिए अच्छी साबित नहीं होगी जो कि पैरेट शौक के तौर पर लेना चाह रहे हैं। लेकिन आप सब दोस्तों ने टेंशन नहीं लेनी, ये प्राइस ही है, ये कम ज़्यादा होती रहती है। और आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर देना है ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आप किसी और पैरेट के बारे में जानना चाहते हैं, उनकी प्राइस के बारे में या उनकी दूसरी इन्फॉर्मेशन के बारे में जानना चाहते हैं, तो आपने नीचे कमेंट बॉक्स में लाजमी बता देना है। मैं आपको अगली वीडियो में उस आपका बता दूंगा या आपको कमेंट बॉक्स में उसका जवाब दे दूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।